क्या आपको पता है कि छींकना हमारे लिए जानलेवा साबित हो सकता है, लेकिन कैसे? जानने से पहले लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलें। अर्थ पर जब हम छींकते हैं तो हमें बहुत नॉर्मल लगता है, लेकिन स्पेस में एयर और ग्रेविटी की एब्सेंस की वजह से छींकना बहुत ही रिस्की होता है। लेकिन कैसे? सबसे पहले तो स्पेस में आपको छींकने की कोई आवाज़ नहीं सुनाई देगी। दूसरा, जो आपके मुंह से पार्टिकल निकलेंगे वो लैक ऑफ ग्रेविटी की वजह से ज़मीन पर नहीं गिरेंगे, बल्कि आपके मुंह के आसपास ही रहेंगे, जिसकी वजह से आपको कोई भी डिसीज हो सकती है। और हो सकता है कि आपकी एक स्ट्रॉन्ग छींक आपको पीछे को धकेल दे और आप किसी चीज़ में जा लगें, लेकिन ऐसे चांसेस बहुत कम है। इसलिए एस्ट्रोनॉट को स्पेस में छींकते वक्त बहुत केयरफुल रहना पड़ता है ताकि उनको कोई नुकसान ना पहुंचे।